like a Hellcat. फिर एक न्यू वीडियो के साथ मैं आया हूँ जिसमें आज आपको मैं बताने वाला हूँ कि कैसे हम करते हैं हेलीकॉप्टर शॉट की प्रैक्टिस। क्या बेसिक टिप्स होती है प्रैक्टिस के लिए, कौन सा हेलीकॉप्टर शॉट पे कौन से बॉल हमें कैसे मारना होता है, वो देखते हैं इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फिर पहली बात है कि नॉर्मल स्टांस जो हमें लेते होते हैं, हम जो लेते हैं नॉर्मल स्टांस पे हमें खड़ा होना होता है हेलीकॉप्टर शॉट के लिए। और फिर उसके बाद जो बॉल आती है, तो पहली बात है कि हेलीकॉप्टर शॉट गुड लेंथ बॉल पे उड़ाया नहीं सकता है, वो यॉर्कर लेंथ पे के बॉल पे हम उड़ा सकते हैं। यॉर्कर लेंथ पे जो आती है, ये इस एरिया में जो आती है बॉल, इस पे हमें उड़ाना होता है। पहली बात है कि हमारा जो वाइड एंगल दिया होता है, हमारे जो वाइड बॉल के लिए जो एंगल बनता है, वो उस एंगल पे लेके हमें इस तरीके से बॉल को ये स्लाइड से देख के ऐसे उड़ाना होता है। और याद रखना हमें कि जब उड़ाते समय ये पैर हवे में और बैट एक साथ आने चाहिए। जो बैट हवे में और एक साथ बैट आने वाली है, उससे हम बॉल को मार सकते हैं। और हमको बॉल को स्विंग कराना है। तो मैंने जैसे कि ये बताया, मैंने आपको वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि प्रैक्टिस हमें कैसी करनी है। प्रैक्टिस के लिए हमें पहली बात करनी क्या है कि पहले तो हमें बताना है कि बॉलर को जो भी बॉल डालने वाला है उसको ये एरिया में डालने के लिए, ये जो एरिया होता है हमारे बॉलर के पैर का, उस एरिया में डालने के लिए। और फिर उसके बाद हम जो ट्रैवल करते हैं बॉल को हमें देखना है, ट्रैवलिंग पूरे बॉल को देखना है एंड तक। और अगर यॉर्कर पे आ रहा है तो हमें बॉल को पैर उठा के समय एक साथ उड़ाना है और बैक फुट पे लाना है पैर को। इसी तरह से हम प्रैक्टिस करना है यॉर्कर के लिए। जो यॉर्कर बॉल होता है उस पर हमें हेलीकॉप्टर शॉट बहुत अच्छा बैठता है। आगे के बॉल को हम नहीं उड़ा सकते क्योंकि वो बॉल आते समय इधर लग जाती है, पहली बात है ये। और दूसरी बात जो मैं बताने वाला हूँ कि ये यहाँ पे जो बॉल लगता है तभी हेलीकॉप्टर जा सकता है। स्टिकर पे जब बॉल लगता है तब नहीं जा पाता है। हमें इस तरह की चांस लेके ये पैर को उड़ा के फिर ऐसे मारना है। कहीं पे भी बॉल जा सकता है हेलीकॉप्टर शॉट, ऐसा जरूर नहीं है। आगे देखिए मेरे वीडियो में मैंने आपको बताया कि स्ट्रेट में भी हेलीकॉप्टर उड़ सकता है, कि मैंने स्ट्रेट पे भी एक हेलीकॉप्टर उड़ा के दिखाया है। बस मैंने ये जो वीडियो में उसमें बस प्रैक्टिस करा है, आपको बताया कि कैसे प्रैक्टिस करनी है, बाकी कुछ भी नहीं बताया। हेलीकॉप्टर शॉट के लिए आप प्रैक्टिस कीजिए, बस बैट स्विंग की इस तरीके से स्विंग कराइए बैट को। जैसे आप स्विंग करोगे उसी से एक अच्छा लेंथ तैयार होगा। आपको आइडिया आएगा कि हेलीकॉप्टर शॉट में जो बैट का स्विंग होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं होता है। तो यही है आज के वीडियो में, यही मैं आपको बताना चाहता था कि कैसे हम प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्रैक्टिस करने के बाद एक अच्छे से आप शॉट खेल पाओगे। तो होप करता हूँ अच्छा लगा होगा वीडियो, और आगे देखिए कि मैंने कैसे किया है और बताइए।